अगर आप भी लेना चाहते हैं कमर्शियल रोहिणी सेक्टर 18 में, तो आज मैं आपके लिए लेके आ चुका हूँ स्वाडी 18 गैलेक्सी ग्रुप का। जैसे कि आप देख सकते हैं पूरा प्रोजेक्ट ऑलरेडी ये पूरा कंप्लीट हो चुका है। पोजेशन इसका आपको मिलने वाला है 2025 के फर्स्ट क्वार्टर में। लोअर ग्राउंड, ग्राउंड फर्स्ट सेकंड पे आपको मिलने वाली हैं शॉप्स, और इसमें जो है प्राइस काफ़ी अच्छा आपको मिल जाता है। कवर्ड प्राइस पे आपको पे करना है। 91 स्क्वायर फीट का आपको मिलने वाला है मिनिमम एरिया। मात्र 50 लाख रुपए से यहाँ पे आपकी स्टार्ट हो जाती है इन्वेस्टमेंट। तो अगर आप भी ज़्यादा जानकारी जानना चाहते हैं इस प्रोजेक्ट के लिए, नीचे दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। मेरा नाम है रजत ग्रोवर।